संडे खूबसूरत मॉर्निंग संडे। गुड मॉर्निंग। कहते ही साथ हमला कर दिया, तेजी साथ हमला कर दिया जीजी पे। ये चाहिए। गुड मॉर्निंग। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, जो शख्स नमाज़ों को अपने वक्त पर वज़ू भी अच्छी पढ़े और वज़ू भी अच्छी तरह करे, खुशू के साथ भी पढ़े, खड़ा भी पूरे वक़ार से हो और फिर इसी तरह रकू सजदा भी अच्छी तरह करे, इत्मीनान से करे, गर्ज़ के हर चीज़ को अच्छी तरह अदा करे, तो वो नमाज नहायत रोशन और चमकदार बन जाती है और नमाजी को दुआ देती है कि अल्लाह जल्ला शानू तेरी भी ऐसी ही हिफाजत करे जैसी तूने मेरी हिफाजत की। और जो शख्स नमाज को बुरी तरह पढ़े, वक्त को भी टाल दे, वज़ू भी अच्छी तरह ना करे, रकू सजदा भी अच्छी तरह ना करे, तो वो नमाज बुरी सूरत से स्याह रंग में बद्दुआ देती हुई जाती है कि अल्लाह ताला तुझे भी ऐसा ही बर्बाद करे जैसा तूने मुझे ज़ाया किया। इसके बाद वह नमाज पुराने कपड़े की तरह से लपेट कर नमाजी के मुंह पर मार दी जाती है। इस्तग़फ़ार। तो पराठा बना रहे हैं। पूरे रमज़ान तो खाया ही नहीं, काफ़ी दिनों बाद बना रही हूँ। रमज़ानों में पराठा नहीं खाया, बस खाना ही खाते थे। और वैसे भी इसके मेरे पास वो था, होल चक्की आटा था, तो उससे पराठे अच्छे नहीं बन रहे थे। तो अभी थोड़ा सा मीडियम है, तो इससे थोड़ा शक्ल फिर भी बेहतर बनी है, वरना काले काले पराठे बन रहे थे। तो बस पराठे हैं, आलू की कतलियाँ हैं और बस चाय। संडे घी ख़त्म हो गया, बस इसी घी में बना सब पड़ेगा। पाकिस्तानी दुकान जाऊंगी और सौदा लाऊंगी। इब्राहिम का मैंने अंडा बनाया है, वही अभी खा रहे हैं। अभी खुद दूंगी थोड़ा सा सैरे लेके। आलू की कतलियाँ कल बनाई हुई थी, वो हैं। हुसैन का पराठा बन गया है, मेरा बनेगा। इब्राहिम खाएगा पराठा। इब्राहिम भी पराठा खाएगा। तो देखिए अंडा खा रहे हैं, अंडा खाया जा रहा है, ये मचला जा रहा है। चटनी भी हम खाते हैं। चाय है, ये इब्राहिम साहब हैं। मूड नहीं हो रहा खाने का। इब्राहिम अंडा पाता खा रहा है। अंडा पाटा खाएगा? पठान है क्या? ये पठान है? हाँ, पठान है, अंडा पाटा खाता है। पराठा लाओ, पराठा लाओ, अंडा पराठा लाओ। सुलेमानी पराठा खाता है ये, सुलेमानी पराठा। जूस ना, जूस के जल्दी से खाओ, खाओ मेरा बेटू, खा ये ना इसकी हरकतें। जल्दी से खा। अंडे का कचूमर बनाया हुआ है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं मेरे यूट्यूबर्स, फैमिली, फ्रेंड्स, सबको सलाम। जो जहाँ है अल्लाह ताला हम सबको खुश रखे, सारी खुशियाँ देखनी नसीब फरमाए, अपनी औलाद की खुशियाँ देखनी नसीब फरमाए। कैसा दिन जा रहा है? आज संडे है, नाश्ता कर लिया है। अब मैं इब्राहिम का खाना बना रही हूँ, तो मैंने कहा मैं ज़रा दिखा देती हूँ कि मैंने लक्स ली है, सैल्मन जिसे अंग्रेज़ी में कहते हैं, लक्स फ़िश है, सैल्मन फ़िश। उसके 2 छोटे से वो लिए हैं पीसेस। और ये मेरे पास मिक्स वेजिटेबल का पैकेट है, उसमें से थोड़ी सी मैंने निकाल ली है, जिसमें गोभी है, गाजर है और ब्रोकली है। ये मैं पानी में इसके साथ डाल के चढ़ा दूँगी। और उसमें स्पाइसेस में मैं गार्लिक पाउडर डाल रही हूँ, काली मिर्चें डाल रही हूँ और 2-3 अजवाइन के दाने डालूँगी, क्योंकि
गोभी है और सब कहते हैं बादी होती है, इस वजह से, इस डर की वजह से मैं थोड़ा से 2-3 दाने अजवाइन के डाल दूँगी। और बस गार्लिक पाउडर और ये है। और जब ये पूरा पेस्ट बन जाएगा, पक जाएगा, तो उसमें फिर मक्खन मिलाकर ना खिलाऊँगी। मक्खन से इसमें टेस्ट आ जाता है, वरना बिल्कुल पानी में बनी हुई तो इतने मज़े की नहीं लगेगी बच्चे को। तो थोड़ा सा मक्खन, ऑयल, घी कुछ भी मिला लें, लेकिन मक्खन से बहुत अच्छा टेस्ट आता है, क्रीम से भी बहुत अच्छा आता है। डाल दिए हैं, बस इसको पकाने के लिए छोड़ दें। मैंने तो 4 नंबर पे रखा है, थोड़ा सा तेज़ करूँगी। जैसे ही पानी में बॉयल आ जाएगा तो मैं कम कर दूँगी, जैसे चला लूँ, मिक्स कर लूँ लहसुन और वो। आप सब्जियों की क्वांटिटी ज़्यादा कर दें, अपनी पसंद की वेजिटेबल्स भी डाल सकते हैं, जो दिल चाहे। मटर डाल लें, आलू डाल लें, मटर और आलू के साथ भी बनते हैं, बहुत मज़े के लगते हैं। पहनने के लिए कपड़े प्रेस कर रहे हैं। फैंसी सूट तो पहनने का टाइम नहीं है, इंतहा से ज़्यादा गर्मी है, चुभ रहे हैं। कॉटन निकाली है, कॉटन भी बहुत मुश्किल से ही पहनी जा रही है। मेरे ये हस्बैंड जो हैं घास काट रहे हैं। मैंने कहा ये मेरा सूट है, आउटफिट, अभी मैं इसको प्रेस कर दूँगी तो फिर दिखाऊँगी। ड्रेस है, टसल्स लगे हुए हैं, ऐसे ही रख दिया मैंने यहाँ पर। इब्राहिम का ड्रेस तैयार किया हुआ है, बस अभी टैग काटना है। इब्राहिम का बैग भी तैयार कर लिया मैंने। इसमें खाने के 2 पाउच रखे हैं, डायपर्स हैं, शर्ट्स हैं, कुछ खाने पीने की चीज़ें हैं। इसकी डायपर है, इस टाइप की चीज़ें रखी हुई हैं, सॉक्स हैं, एक कपड़ा रखा हुआ है अंदर, इस तरह की चीज़ें हैं। ये बंद हो जाएगा, बुरा हाल हो गया है बैग का भी। बन काट ली है, बस अब मुझे इनके पैकेट बनाने हैं, धो के इनके पैकेट बनाती हूँ। जो मैंने सेब और वो चढ़ाया था वो जल गया, मुझे पता ही नहीं चला, मैं इब्राहिम के साथ लगी हुई थी। सेब और स्ट्रॉबेरीज का सॉस जल गया। अब इसको साफ़ करना बहुत मुश्किल काम है। अभी कोई लिक्विड डाल के छोड़ूंगी तब जाके साफ़ होगी पतीली, फिर कुछ बनाऊंगी। अब मैं सोच रही हूँ कि इसी वजह से मैंने पैकेट का खाना रख लिया है। झाड़ियाँ काटी हैं ऊपर से, सारी वो हो गई थी ख़राब, इनको काटा है। अब इनको काटना, उठाना बहुत बड़ा प्रोसेस होता है, पूरा संडे इसी में गुजर जाता है। काटेंगे। यहाँ पे भी गुलाब के फूल आए हैं ऑरेंज कलर के। ये कुछ लो गुलाब आएगा। मैंने मक्खन में दलिया भूना है, कोई वाला है, मूव कर जाता। और इसमें मैं अब फिश डाल दूँगी। दलिए में फिश डाल दी। दलिए को मामूली सा पानी डाल के पका लें, आधे सेकंड में वो बन जाएगा। और उसमें फिश डाल दें। मक्खन में दलिया भून के थोड़ा सा पानी डाल के बस दलिए को गला लें और फिर ये इस तरह से फिश डाल दें। फिश और वेजिटेबल्स की प्यूरी तो मैं इस तरह से बना रही हूँ। ये मैं साथ लेके जाऊँगी। अभी तो मैं इसे खिचड़ी खिला रही हूँ, शाम के लिए है इसके लिए। ये डबल लगा दिए इसके, सही किया। धूप बहुत आ रही है आज इधर। इब्राहिम कल्लू ना हो जाना। वो झाँक रहा है कीना। कैसे बेवकूफ़ी किया मैंने। सनी डे है, 22 टेम्परेचर बता रहे हैं, लेकिन लग ऐसा रहा है जैसे 30 है। काफ़ी कंस्ट्रक्शन हो रही है, नए घर बन रहे हैं। ये लिखा है ऊलाई ऑफ लाइले हिल। इसका मतलब है ये रेंट के लिए हैं अपार्टमेंट, रेंटल अपार्टमेंट्स।
यहाँ से हम मोटरवे पे चढ़ जाएंगे। मेल्मो कोपनहेगन के से जो कोपन लिखा है वो कोपनहाउन लिखा है, कोपनहेगन कहते हैं। मेल्मो स्वीडन है। भूख सी लग रही है, सुबह का नाश्ता किया हुआ। इब्राहिम साहब सो गए हैं, गाड़ी में से ही निकले। बिस्किट्स पाकिस्तान के बिस्किट्स की तरह से होते हैं। सर क्या नाम था वो पाकिस्तान में जो हम ये बिस्किट्स ऐसे खाते थे नमकीन से? नहीं नहीं, मेजी तो पर वो थे, मिल्क वाले थे। इस तरह के एक पाकिस्तान में होते हैं, प्रिंस नहीं पता नहीं, वो होते हैं, वो भी बड़े मजे के होते हैं, उनका ही टेस्ट है इनमें। सेम शर्ट सेम चश्मा। साइकिलिंग कितनी होती है यहाँ, सब यहाँ पे साइकिलिंग करते हैं। बहुत ज़्यादा साइकिलिंग आम है। यहाँ एक्सचेंज हो रहा है। कोपेनहेगन स्टेशन है, उसकी छत है। इतना प्यारा बना हुआ है अंदर से, अब सही नज़र आ रहा होगा। यहाँ तो डार्क हो रहा था, इस तरह का बना हुआ है। सारी ट्रैवल एक्सचेंज। यहाँ पे स्टेशन टीवी लगा हुआ है, यहाँ पे इनकी टीवी की शूटिंग भी होती है। बहुत ज़बरदस्त ट्रेन स्टेशन का स्टेचू बना हुआ है। इसमें ओरिजिनली ट्रेन चलती भी है। बहुत प्यारा स्टेचू बना हुआ है। देखिए सिग्नल्स की लाइट भी रोशन हुई है। ओरिजिनली पहले स्टेशन ऐसा था। बच्चे बहुत शौक से देखते हैं। पाकिस्तानी दुकान है, पाकिस्तानी तो नहीं है, अफगानियों की दुकान है। देखें यहाँ सौदा मिलता है कि नहीं। मैं तो हर बार एक नया एक्सपीरियंस करती हूँ, मेरा कहीं सेटिंग ही नहीं हो पाती कि कहाँ से सौदा लूँ। हर बार मेरे मियाँ नई दुकानों में लाते हैं मुझे। इस लाइन में सबसे आखिरी घर उनका है। बारबेक्यू की खुशबू बाहर तक आ रही है। भूख बढ़ रही है खुशबू सुन के। सही अब वीडियो तो बनाओ इसकी। क्या बनाऊं? तेल लगाऊं कि इन पर तेल लगाऊं क्या? लो भाई तेल लगा दो। ये दो भाई। इंग्लैंड से होके आए बाबूजी नए नए कपड़े लाए। देखो कैसे देख रहा है। ऐसे नहीं, ऐसे इसको ये बड़ा करके दिखाओ, करके दिखाओ। आज तो ये देखेंगे घर में। अदिला नहीं है ये भी। नान है, वहाँ बन रहे हैं। जेठानी का घर है, यहाँ झूले लगे हुए हैं, यहाँ हम बैठेंगे। इब्राहिम चंपल, हाँ वो वही झटके मारने की कोशिश करता है। ये पिछली बार जो उसने की है। इब्राहिम अच्छा अच्छा, धूप चली गई ना तो हमारे लिए भी मजे का अच्छा। बच्चे बच्चे बहुत हलचल मची हुई है।
इसमें से पहले आप टेस्ट करके तुम्हें देखो ये देखो गार्लिक ब्रेड भी अभी बस 2 मिनट में हो जाएंगे उसके बाद कोला